हेलो दोस्तों, एंड्रॉइड फ़ोन का एक अमेजिंग ट्रिक बताऊंगा जिसे देख आप भी यही बोलोगे। इसे जानने के लिए सिंपल से अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लीजिए दोस्तों। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए दोस्तों। उस पर क्लिक करने के बाद सिंपल से यहाँ पर नीचे आ जाइए दोस्तों। नीचे आने के बाद यहाँ पर टच वाइब्रेट वाले ऑप्शन को ऑनेबल कर दीजिएगा दोस्तों। इसे एनेबल करने से यह होगा दोस्तों, जब भी अपने फ़ोन में कहीं भी टच करेंगे दोस्तों तो एक वाइब्रेट का साउंड ओपन होगा दोस्तों, जो देखने में काफ़ी यूनिक और अमेजिंग लगता है। जानकारी अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाएगा दोस्तों, ताकि आप टेक्नोलॉजी इंसान का एक टेक्नो मेंबर बन सके। कोई तरीका है भीख मांगने का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।